अस्सलाम वालेकुम गाइस, आज मैं आपको दिखाने जा रही हूँ कि हमारी गली में डॉगी ने छोटे छोटे बच्चे दिए जो बहुत ही क्यूट और प्यारे और बहुत शरारती हैं। वैसे तो गाइस मुझे सारे अच्छे लगते हैं ये, लेकिन मुझे सबसे ज़्यादा वाइट वाला पसंद है। ये हमारी गली में इतनी शरारतें कर रहे हैं कि जो कोई भी आता है वो डर के ही भाग जाता है। ये देखिए गाइस, ये कितना क्यूट है और कितना प्यारा लग रहा है। गाइस, मैं आपके लिए और भी बहुत अच्छी वीडियोस लाऊंगी और मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें।